हेलो फ्रेंड्स, मैं सविता शेखावत। मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की हमारी जो रेसिपी है ये है ऑयल फ्री पापड़। इनको हम कढ़ाई में भूनकर तैयार करेंगे, वो भी नमक के साथ में, और बहुत ही बढ़िया पापड़ आपके सीखकर तैयार होंगे। इस तरीके से आप कौन सा भी पापड़ सेक सकते हो, आलू का हो, साबूदाना का हो, या फिर मूंग वगैरह के बनाते हैं, सभी पापड़ इससे बड़ी आसानी से सीख जाएंगे, वो भी बिना तेल के। और इसको सेकने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, केवल 2 से 3 मिनट के टाइम में ही आपके पापड़ बढ़िया से बनकर तैयार हो जाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये कुछ हमने कच्चे पापड़ ले लिए हैं। यहाँ पे हमने आलू के पापड़ लिए हैं, कुछ फ्राइंग्स लिए हैं, साथ में हमने मूंगफली दाना लिया है। आप इसकी जगह पे साबूदाना का पापड़ ले सकते हो, या फिर हम मूंग मोठ वगैरह के बनाते हैं वो पापड़ ले सकते हो। सभी बड़ी आसानी से सीख जाते हैं। तो अब इनको हम सेकेंगे। तो सेकने के लिए हमने यहाँ पे लोहे की कढ़ाई में नमक डाला है। आप कौन सी भी कढ़ाई ले, लेकिन थोड़ी सी हैवी कढ़ाई ले, एकदम लाइट वेट वाली कढ़ाई आप ना ले, नहीं तो वो जलने का डर रहता है। और सबसे अच्छा ऑप्शन है कि अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई है तो आप उसी का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे हमने ये नमक लिया है, और इस नमक को हमने पहले भी कई बार यूज किया है, तो नमक खराब नहीं होता है। आप चाहें तो इसे बार बार यूज कर सकते हो इसी तरह की रेसिपी बनाने के लिए, या फिर आप इससे केक वगैरह भी बेक कर सकते हो। तो इस नमक को बस हमें खाने के लिए इस्तेमाल नहीं करना है, बाकी आप इसको बेकिंग के लिए यूज कर सकते हो। नमक को अच्छे से गर्म करने के बाद में इसमें हम एक फ्राइंग्स डालकर देखेंगे ये अच्छे से फूल रही है या नहीं। इस तरीके से ये अच्छे से गर्म है, ये फूल रही है। आप देख रहे होंगे कि नमक के अंदर दबा रहे हैं, तो ये अच्छे से फूल रही है। तो इसका मतलब नमक हमारा अच्छे से गर्म है। तो बाकी की फ्राइंग्स भी हम इसी तरीके से भून कर लेंगे। तो अब यहाँ पे हम एक बार में 1 मुट्ठी के बराबर डालेंगे। इसमें हमें ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ी थोड़ी फ्राइंग्स डालकर ही इसको आप इस तरह से लगातार चलाते रहे। और फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे ज़रूरी ध्यान देने वाली बात ये है कि जब आपका नमक अच्छे से गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम आप मीडियम और फुल के बीच में ही रखें, इसे ज़्यादा लो ना करें। अगर ज़्यादा लो कर लेंगे गैस का फ्लेम, तो जो आप ये फिंगर्स बनाएंगे ना, ये जो है हार्ड हो जाती हैं, ये बिल्कुल भी क्रिस्पी नहीं बनती हैं। इसलिए आप इसको फुल आंच पर ही सेक कर तैयार करें, तो आपकी फिंगर्स भी एकदम ही क्रिस्पी और खस्ता सी बनकर तैयार होंगी। अच्छे से ये कुरकुरी बनकर तैयार होंगे। अगर आपने कम कर दिया फ्लेम तो ये चिड़ी हो जाएंगी, खाने में आपको अच्छी नहीं लगेंगी, दांतों पे चिपकेंगी। और इनको भुनने के बाद में आप इस तरह की जर में निकालें, ताकि इसका जो पूरा नमक है वो आप अच्छे से जार कर निकाल दें। इस तरीके से इसके अंदर नमक नहीं बचना चाहिए। अब बाकी की भी फ्राइंग्स इसी तरीके से हम सेक कर तैयार करेंगे। तो ये वाली जो फ्राइंग्स है, इनमें सीखने में थोड़ा सा टाइम लगता है फ्रेंड्स, क्योंकि इसके अंदर नमक जल्दी से नहीं जाता है। इसलिए आप इसको भी एकदम अच्छे से, इसमें अच्छे से कलर आ जाना चाहिए, तभी तक आप इसको सेक कर ले, तो अच्छे से कुरकुरी बनेंगी। और अच्छे से छान ले इसको इस तरीके से। इनके बाद में हम आलू के पापड़ फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये पापड़ हैं आलू के, ये चिप्स नहीं है। तो ये पापड़ हैं, इनको हम अभी फ्राई कर लेंगे। इसी तरीके से आप साबूदाना और जो हमारे दूसरे पापड़ आते हैं चावल वगैरह के, उसको भी आप फ्राई कर सकते हो। ये तो बहुत ही जल्दी फ्राई होकर तैयार होते हैं। इस तरीके से इसको फ्राई कर ले, और वापस से इसको अच्छे से जर में डालकर इसका पूरा नमक निकाल कर इसको भी छान ले। इनको भुनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, जैसे ही आप डालेंगे ये कुछ ही सेकंड के अंदर भुनकर तैयार हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस तरीके से इनको बनाकर जरूर देखिए। और कुछ व्यूवर्स की हमारे यहाँ पे डिमांड थी कि आप ऑयल फ्री पापड़ की रेसिपी हमें बताएं, तो उसी को ध्यान में रखते हुए हमने ये वीडियो आपके साथ शेयर किया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पापड़ जो है हमारे, हमने सारे सेक कर तैयार कर लिए हैं। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, इसी तरीके से मूंगफली दाना सेकेंगे, जो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। जो मूंगफली दाना मार्केट से लेकर आते हैं, जिसमें नमकीन सा टेस्ट आता है, उसी तरह का मूंगफली दाना हमारा सीख कर तैयार हो जाएगा एकदम थोड़े से टाइम के अंदर। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो मूंगफली का ऊपर का छिलका है वो तिड़कने लगा है इस तरह से गर्म होने के बाद में। तो इसको आप तिड़कने के बाद में भी थोड़ी सी देर तक सेकें, ताकि ये अच्छे से कुरकुरी हो जाए। उसके बाद में आप इस तरीके से इसको जर से निकाल लें, पूरा नमक इसका अच्छे से जा दें। और उसके बाद में भी इसके अंदर जो है बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है। मूंगफली के अंदर क्या है, हल्का सा तेल मॉइस्चर होता है, उसकी वजह से इसके अंदर हल्का सा नमक का टेस्ट आता है, जो खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। और अगर आपको और कम इसमें नमक चाहिए, तो आप इसको किसी भी कपड़े पे डालकर अच्छे से पोंछ लें, और इसका छिलका हटा देंगे तो हल्की सी नमकीन रहेगी। इसी तरीके से आप काले चने भी सेक सकते हो, उसका वीडियो भी मैं आपके साथ बाद में शेयर करूंगी। तो हमारी मूंगफली भी सीख कर तैयार हो गई है। यहाँ पे हमने सारे पापड़ और मूंगफलियाँ सेक कर तैयार कर ली हैं। इसके बाद में इसको आप अच्छे से ठंडा होने दें, थोड़ी सी देर रखने के बाद में
अब ठंडी होने के बाद में मैं आपको दिखाऊंगी ये कितनी अच्छे से सिक कर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स अब मूंगफली दाना ठंडा हो गया है, तो इसको हम ऐसे हाथ से मस लेंगे तो इसका पूरा छिलका जो है एकदम आसानी से उतर रहा है। इसका मतलब ये बहुत ही अच्छी सिक कर तैयार हुई है। तो इसी तरीके से मैं बाकी की चीज़ भी आपको थोड़ा सा तोड़ के दिखा देती हूँ, आपको इसके क्रंच का पता लग जाए। तो ये हमने लिए हैं फिंगर्स, इसको हम इस तरीके से दबाएंगे तो देखिए एक बार में ही इसका कैसे चूरा हो रहा है। इसके बाद में हम ये दूसरे वाले हमारे फ्राइंग्स देख लेते हैं, ये भी एकदम आसानी से टूट रही हैं। और जो पापड़ हैं आलू वाले पापड़, ये तो एकदम ही मस्त, एकदम बढ़िया बारीक चूरा हो गया है इसका। तो फ्रेंड्स ये तो आपने देख ही लिया कि ये कितने अच्छे से सिक कर तैयार हुए हैं। तो आप भी इस तरह से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कौन से भी पापड़ आप इस तरह से सेक सकते हो। और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो अपना फीडबैक जरूर दें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।